हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंश और आज की इस वीडियो में दोस्तों ये स्पीकर बार ठीक करेंगे। इसका दोस्तों ये बोर्ड है और इस बोर्ड के अंदर जहाँ तक मैंने इसको एनालाइज़ किया है, अगर आपको मैं दिखा पाऊँ तो ये देखिए, ये वाली जो आईसी है ये शॉर्ट है। देखिए यहाँ एक डॉट सा आपको दिख रहा होगा, ये देखिए, ठीक है। और एक ये चार्जिंग आईसी ख़राब है। हम दोस्तों इस वीडियो में ये आईसी बदलने की कोशिश करेंगे और फिर आपको मैं इसको एक बार वर्क करके दिखाऊंगा। आईसी दोस्तों मेरे पास मशीन है, मैं तो इसी से बदलूंगा, एसएमडी कहते हैं इसे, ठीक है। इससे चेंज करेंगे। तो चेंज करना काफ़ी सिंपल है। हम लोग इसमें बहुत सारा पेस्ट अप्लाई करेंगे इस पूरी जगह पे, और या फिर चाहें तो दोस्तों यहाँ से भी ये दोनों तरीके से खुल जाएगी। फिर बस सिंपल है दोस्तों, इसको बदलने की पूरी कोशिश करेंगे। हम इसको ठीक करता हूँ दोस्तों, फिर मैं आपको दिखाता हूँ।